आइए दोस्तों, आज जानते हैं काशकरतरी गुटिका को। आयुर्वेदिक की प्रसिद्ध औषधि है और इसको किन किन द्रव्यों से तैयार किया जाता है और किन किन रोगों में इसका प्रयोग करना लाभदायक होता है और कितनी मात्रा में इसे प्रयोग किया जाता है, इसकी पूरी जानकारी लें। इसकी जानकारी से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं और चैनल को पहली बार देख रहे हैं, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फिर घंटी वाला बटन दबाएं, जिसके द्वारा समस्त वीडियो आपको प्राप्त होती रहें और आप उससे पूर्ण लाभ प्राप्त करते रहें। तो सबसे पहले जानते हैं इसके प्रयोग करने से क्या क्या लाभ होते हैं, उसको जान लीजिए। इसके प्रयोग करने से खांसी, सांस, यक्ष्मा की खांसी और हिचकी में ये बहुत लाभदायक होती है। ये बटी सांस नली में कफ को निकालने के लिए बहुत प्रसिद्ध औषधि है और फुफ्फुस में यदि किसी तरह के विकार न हुए हों तो बहुत शीघ्र लाभ करती है। पित्त की अधिकता से कफ सूखकर सूखी खांसी होने लगती है, जिसमें मुंह सूखना, आँख और हाथ पैरों में जलन का होना, खांसी में कफ नहीं निकलना आदि उपद्रव उत्पन्न होते हैं। ऐसी हालत में पित्त प्रकोप को शांत करने के लिए इसका प्रयोग करना अच्छा होता है और बहुत लाभ करती है। ये दूषित कफ को बाहर निकालकर खांसी को नष्ट कर देती है, यानी चिपके हुए बलगम को बाहर निकालकर खांसी को आराम देती है। और इसकी आप प्रयोग विधि भी जान लें। एक एक गोली दिन में 4 बार मुंह में रखकर चूसें या गर्म जल से इसे सेवन करें। और इसके बनाने की विधि और जान लें। इसे बनाने के लिए रस सिंदूर 1 तोला, पीपल 2 तोला, हाड़ का बक्कल 3 तोला, बहेड़े का छिलका 4 तोला, बांसा 5 तोला, भारंगी 6 तोला और कत्था 21 तोला लेकर सबको यथाविधि चूर्ण बना लें और बबूल के क्वाथ की 21 भावना देकर 3-3 रत्ती की गोलियां बनाकर सुखाकर सुरक्षित रखें। गोलियां तैयार हैं। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। यदि अपनी इच्छा अनुसार कोई वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट करें। हम हर संभव प्रयास करेंगे कि आपकी इच्छा अनुसार वीडियो आप तक पहुंचे और आप उससे लाभ प्राप्त करें। इसी के साथ आज्ञा चाहूँगा, फिर भेंट होगी किसी अन्य ज्ञान भरी